Hello students, welcome back to our online lecture. Now this is our fourth lecture of amines. In last lecture we have studied the remaining chemical properties, chemical reactions of amines. In that we have discussed the reactions of amines with nitrous acid, then reactions of amines with the arindiazonium salt. After that we discuss about electrophilic aromatic substitution reactions of aromatic amines, and lastly we have seen the most important reaction, that means reactions of amines with Hinzburg reagent, or we can say a Hinzburg test, which is useful to identify, to distinguish in between primary, secondary and tertiary amines. Okay, now in today's lecture we will discuss physical properties of amines, and another topic is, the most important topic of this chapter is basicity of amines. Okay students, now let us start. So the physical properties of amines, as we know, physical properties means boiling points, melting points, solubility in water, that all are the physical properties. So what about the amines? What is the boiling point of amines? What is the solubility of amines in water? What is the solvation effect? What is the inductive effect on the solubility and solvation? That all we'll see in these physical properties. Now boiling point, as we know, boiling points increases if the molar mass of मॉलिक्यूल इज इंक्रीजेस. ये ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ा है, देखा है इन चैप्टर नंबर सॉल्यूशन, चैप्टर नंबर सेकंड सॉल्यूशंस में ऑलरेडी आप लोगों का हुआ है बॉइलिंग पॉइंट्स, एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट्स, दैट इज द कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी. सो मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म इज दैट इफ द मोलर मास इज इंक्रीजेस देन बॉइलिंग पॉइंट इज इंक्रीजेस. ओके, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट. अंडरस्टैंड दैट, अगर अगर आपको ध्यान में रखना है तो सिंपल इतना ध्यान में रखो कि बॉइलिंग पॉइंट कैसे इंक्रीज होता है. अगर मोलर मास ज्यादा है तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा ही होगा. अब मोलर मास कैसे ज्यादा हो सकता है? नाउ सी, तो अमाइंस दैट मीन्स प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी अमाइंस, ऑल थ्री स्ट्रक्चर ऑफ ऑल थ्री अमाइंस आर डिफरेंट डिफरेंट, राइट. इन प्राइमरी अमाइन RnH2, that means nitrogen having a two hydrogen atom, right? In secondary amine, RnHr, that means nitrogen having only one hydrogen atom, and in case of tertiary amine, nitrogen atom having no hydrogen atom, zero hydrogen atom is there. Just three alkyl groups with one nitrogen atom. बस इतना structure है अपने tertiary alkyl tertiary amines का, right? So द लोअर एलिफेटिक अमाइंस जो है ना, मतलब प्राइमरी से जो स्टार्ट होते हैं अप टू ट्राइमिथाइल अमाइन, दीज आर ऑल इन गैसियस फेज. वो गैसियस फेज में रहते हैं, क्यों? बिकॉज ऑफ देयर लोअर बॉइलिंग पॉइंट. ठीक है, अब बॉइलिंग पॉइंट लो क्यों है? बिकॉज उनका मोलर मास भी कम है, और छोटा मोलर मास है तो उसको बॉइल होने के लिए, उसको वेपराइज होने के लिए भी ज्यादा टाइम नहीं लगता है, राइट. So these are in gaseous phase, or it is also called as a low boiling liquids. Lower aliphatic amines are in gaseous phase, or also called as the low boiling liquids. As we know, nitrogen ki electronegativity 3 point something hai, right? मतलब it is electronegative atom than hydrogen atom na. So nitrogen की electronegativity nitrogen के comparatively बहुत ज्यादा है. So this bond is more polar in nature. Which bond? Nitrogen hydrogen bond is more polar in nature, and due to this polarity
नाइट्रोजन हैविंग ए टेंडेंसी टू फॉर्म इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. लिसन केयरफुली, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज्यादा है. नाइट्रोजन के पास वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग है, दैट इज नथिंग बट ए लोन पेयर. एंड बिकॉज ऑफ दैट लोन पेयर, बिकॉज ऑफ दैट मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नेचर, और बिकॉज ऑफ दैट मोर पोलर नेचर ऑफ बॉन्ड इन बिटवीन नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन, दिस नाइट्रोजन फॉर्म ए इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. एंड वॉट इज द मीनिंग ऑफ इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग? नाउ एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन हियर, क्या दिख रहा है आप लोगों को स्क्रीन पे, कि ये नाइट्रोजन ने, ये वाले नाइट्रोजन ने ये वाले हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग फॉर्म किया है. नाउ दिस इज वन ऑफ द डिफरेंट मॉलिक्यूल ना, आर एन एच टू प्राइमरी एमाइन, ये भी आर एन एच टू है, ये दूसरा मॉलिक्यूल है, ये तीसरा मॉलिक्यूल है. दैट मीन्स दीज थ्री डिफरेंट डिफरेंट प्राइमरी एमाइन, डिफरेंट डिफरेंट इन द सेंस तीन अलग अलग मॉलिक्यूल्स है, राइट. अब ये नाइट्रोजन ने किसके साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म की है? हाइड्रोजन के साथ, बट कौन से हाइड्रोजन के साथ? उसके नेबरर एनएच टू ग्रुप के हाइड्रोजन के साथ. मतलब दिस इज कॉल्ड एज द इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. सेम मॉलिक्यूल नहीं है, डिफरेंट मॉलिक्यूल है, और डिफरेंट मॉलिक्यूल के हाइड्रोजन के साथ नाइट्रोजन ने हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म किया है. सो दिस इज कॉल्ड एज द इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग. एंड बिकॉज ऑफ दैट इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग द मोलर मास ऑफ मॉलिक्यूल इंक्रीजेस. ओके, नाउ सी, अमाइंस एज वी नो क्या है, वो पोलर बॉन्ड है. अमाइंस आर पोटेंटली पोलर इन नेचर बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस इन बिटवीन नाइट्रोजन एंड हाइड्रोजन. सो देयर बॉइलिंग पॉइंट्स भी क्या होगा, देयर बॉइलिंग पॉइंट्स भी इंक्रीज होगा हायर देन दोज ऑफ अल्केन्स. मतलब अल्केन के साथ कंपेरेटिव करते हैं हम लोग तो अमाइंस का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा ही होगा. क्यों ज्यादा होगा वो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे. सो जनरली लोअर मीन्स अमाइंस हैविंग ए हायर boiling point than those of alkanes, but the lower boiling point than alcohols of comparable molecular weight. अब ये क्या है, मतलब amines का boiling point amines alkanes से ज्यादा है but alcohol से कम है, और alcohol से भी कम है और acid से भी कम है, तो आगे जाके acid भी आएगा, carboxylic acid भी आएगा. okay, so यहाँ पे क्या होता है, alcohols में भी oxygen and hydrogen है, अल्कोहल की OH की भी टेंडेंसी रहती है हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करने की, बट अल्केन में ऐसा कुछ भी नहीं है, कार्बन और हाइड्रोजन है और वो पोलर नहीं, वो नॉन पोलर है, तो वो वहां पे इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग पॉसिबल ही नहीं है, राइट. तो अल्केन्स से तो ज्यादा ही होगा अमाइंस का, बट अल्कोहल से कम होगा क्योंकि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है. ओके, सो amines having a higher boiling point than alkanes but lower boiling point than alcohols by means of molecular weight. ये ऐसा question exam में आता है comparative boiling points में, कि किसका ज्यादा होगा, alkanes का होगा या amines का होगा या alcohol का होगा, आप लोगों को explain करते आना चाहिए, ठीक है. Molecules of primary and secondary amines can form a strong hydrogen bond to each other and with water. अब ये सेंटेंस का क्या मिलेंगे, कि मॉलिक्यूल्स ऑफ प्राइमरी एंड सेकेंडरी अमाइंस, सेकेंडरी अमाइंस हैविंग ए हाइड्रोजन एटम, कितने हाइड्रोजन एटम है, वन हाइड्रोजन एटम. प्राइमरी अमाइंस हैविंग ए टू हाइड्रोजन एटम, राइट. बट टर्शियरी अमाइंस के पास हाइड्रोजन एटम है क्या, नहीं है, तो उसके हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करने के चांसेस बहुत कम हो गए. बट प्राइमरी एंड सेकेंडरी अमाइंस तो एकदम क्लियर क्लियर हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म कर सकते हैं ना. प्राइमरी अमाइन तो फॉर्म कर सकते हैं दो दो, और सेकेंडरी अमाइन भी एक फॉर्म कर सकते हैं. सो दैट्स व्हाई यहाँ पे लिखा है कि प्राइमरी एंड सेकेंडरी अमाइन्स कैन फॉर्म ए स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग टू ईच अदर. ओके, बट द मॉलिक्यूल्स ऑफ टर्शियरी अमाइन्स कैन नॉट फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड टू ईच अदर, बट दे कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड टू वाटर मॉलिक्यूल्स और विद हाइड्रोक्सिलिक सॉल्वेंट्स. मॉलिक्यूल्स ऑफ टर्शियरी अमाइन्स एक दूसरे के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म नहीं करेंगे, बट वो वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म कर सकते हैं ड्यू टू सॉल्वेशन. एज अ रिजल्ट टर्शियरी अमाइन्स जनरली बॉइल एट लोअर टेम्परेचर देन द प्राइमरी एंड सेकेंडरी अमाइन्स ऑफ कंपेरेबल मॉलिक्यूलर वेट. देयरफॉर द ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ आइसोमेरिक अमाइन्स इज एज फॉलोज. नाउ सी, एज वी नो इफ द मोलर मास इज इंक्रीजेस बॉइलिंग पॉइंट इज इंक्रीजेस, राइट. सो व्हेन प्राइमरी अमाइन फॉर्म्स
हाइड्रोजन बॉन्डिंग, हाउ मेनी हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म्स, इट फॉर्म्स थ्री हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सॉरी इट फॉर्म्स यस थ्री, मीन्स यहाँ का भी एक फॉर्म करेगा, यहाँ पे भी एक फॉर्म करेगा, दैट मीन्स एक नाइट्रोजन एटम के पास दो हाइड्रोजन है तो वो दो हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेंगे, राइट right? तो उसको दो दो अमाइन ग्रुप अटैच होंगे, दूसरे वाले अमाइन ग्रुप अटैच होंगे, तो इट बिकम बल्कियर ना, तो अगर वो बल्कियर बनता है तो उसका मॉलिकुलर मास तो इंक्रीज हो ही जाएगा, राइट right? उसका मॉलिकुलर मास इंक्रीज होगा तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होगा। सेकेंडरी अमाइन के केस में क्या होगा, एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेगा क्योंकि एक ही हाइड्रोजन आइटम है, तो उसके साथ दूसरा एक अमाइन मॉलिक्यूल अटैच हो जाएगा तो उसका भी मास बल्कियर हो जाएगा, बट कंपेरेटिवली प्राइमरी से थोड़ा कम रहेगा। बट इन केस ऑफ टर्शियरी अमाइन देयर इज नो पॉसिबिलिटी ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग, तो उसका मॉलिक्यूलर मास सेकेंडरी से भी कम होगा। सो द ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ आइसोमेरिक अमाइन इज नथिंग बट ए प्राइमरी इज ग्रेटर देन सेकेंडरी, सेकेंडरी इज ग्रेटर देन टर्शियरी, एक्सक्यूज मी, सो द ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ आइसोमेरिक अमाइन इज नथिंग बट ए प्राइमरी बॉइलिंग पॉइंट ऑफ प्राइमरी अमाइन इज ग्रेटर देन सेकेंडरी अमाइन एंड द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सेकेंडरी अमाइन इज ग्रेटर देन टर्शियरी अमाइन ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इंटर मॉलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। ओके स्टूडेंट्स, नाउ सी, सो दिस इज द ट्रेन एंड ये जो दिख रहा है आप लोगों को, दिस इज नथिंग बट ए हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब देखो यहाँ पे ये जो बीच वाला मॉलिक्यूल, उसने तीन तीन हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म किया, तो इसका मॉलिक्यूलर मास कितना बढ़ गया होगा ना, सो बिकॉज ऑफ दैट बॉइलिंग पॉइंट पे भी चेंजेस आते हैं। नाउ द कंपैरेटिव बॉइलिंग पॉइंट्स, कंपैरिजन ऑफ द बॉइलिंग पॉइंट्स इन बिटवीन प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी अमाइन्स। अब इसके बीच में कंपैरिजन अभी हम लोगों ने किया, बट इसको हम लोग फिर से एक्सप्लेन करते। नाउ सी, आइसोमेरिक अमाइन्स मतलब क्या है, कि जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, ओनली स्ट्रक्चरल फॉर्मूला डिफरेंट होगा, ठीक है। सो प्राइमरी अमाइन, सेकेंडरी अमाइन एंड टर्शियरी अमाइन्स के बीच में अगर बॉइलिंग पॉइंट को कंपैरेटिव कंपेयर करते हैं, तो व्हाट विल बी द ऑर्डर, ऑर्डर इज नथिंग बट ए प्राइमरी अमाइन का बॉइलिंग पॉइंट इज ग्रेटर देन द सेकेंडरी अमाइन एंड द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ सेकेंडरी अमाइन इज ग्रेटर देन द टर्शियरी अमाइन्स। रीजन इज दैट डिक्रीज द इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, डिक्रीज द इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग फ्रॉम विच साइड, फ्रॉम प्राइमरी टू टर्शियरी। प्राइमरी के केस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग बहुत ज्यादा होगा, सेकेंडरी के केस में प्राइमरी से कम होगा, और टर्शियरी के केस में तो निग्लिजिबल होगा। ओके, सो रीजन इज नथिंग बट डिक्रीज इन द इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। नाउ सी द एग्जांपल्स हियर, व्हाट इज दिस, ऑल आर द आइसोमेरिक अमाइन्स, सबका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम ही होगा, ओनली स्ट्रक्चरल फॉर्मूला डिफरेंट है। सो व्हाट इज दिस, दिस इज प्रोपेन अमाइन, वन प्रोपेन अमाइन। नाउ व्हाट इज दिस, दिस इज सेकेंडरी अमाइन, दैट मीन्स एन मिथाइल इथेन अमाइन, and this is tertiary amine that is called as the NN dimethyl methanamine, right? Here molecular formula is same, structural formula is different. अब molecular formula same ही है तो molar mass भी क्या होगा, same ही आएगा, but boiling point तो कैसे वह different different क्यों आ रहा है? Boiling point इसलिए different आ रहा है because of the tendency of formation of intermolecular hydrogen bonding. जरूरी नहीं यहाँ पे एक ही molecule होगा, इसके जैसे और सारे होंगे ना, क्योंकि बॉइलिंग पॉइंट निकालने के लिए तो आप लोग सॉल्यूशन लोगे ना, आप लोग बहुत सारा मॉलिक्यूल लोगे, तो उसमें एक ही अमाइन नहीं रहेगा, नंबर ऑफ अमाइन रहेंगे, तो एक दूसरे के साथ तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म ही करेंगे ना। सो हियर बिकॉज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ इंटर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, दिस प्राइमरी अमाइन का जो बॉइलिंग पॉइंट है इज 48.6 डिग्री सेल्सियस, सेकेंडरी अमाइन का 37 डिग्री सेल्सियस एंड टर्शियरी अमाइन का 3.5 डिग्री सेल्सियस। तो आप लोगों को अंडरस्टैंड हुआ ही होगा कि एज द मोलर मासेस इंक्रीजेस, बॉइलिंग पॉइंट इज आल्सो इंक्रीजेस, भले उनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम हो या मोलर मास सेम हो। ये मोलर मास तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला से निकाला हुआ है, बट इंटरनली यहाँ पे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाता है ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड। ओके, सो दिस इज द एग्जांपल फॉर कंपैरिजन, फॉर कंपेयरिंग द बॉइलिंग पॉइंट्स ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी अमाइन्स। आई होप आप स्टूडेंट्स को समझ में आया होगा।
नाउ कंपेयरिंग द बॉइलिंग पॉइंट्स ऑफ अमाइंस विद अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. अब हम लोगों ने पहले कंपेयर किया इन बिटवीन प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी अमाइंस, इसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा रहता है प्राइमरी अमाइन का बॉइलिंग पॉइंट मोर देन सेकेंडरी अमाइन, सेकेंडरी अमाइन का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा रहता है देन टर्शियरी अमाइन. अब हम लोग कंपेयर करते हैं बॉइलिंग पॉइंट्स इन बिटवीन अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. अब अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स मीन्स व्हाट? बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, विच ऑफ दोज? एल्डिहाइड्स है, कीटोन्स है, अल्केन्स, अल्कोहल्स, कार्बोक्सिलिक एसिड्स, अल्किल हैलाइड्स, ऑल दीज आर. अब इनके बीच में अमाइंस का नंबर कहाँ पे आता है? नाउ सी द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ एलिफेटिक अमाइंस आर हायर देन दोज ऑफ अल्केन्स. ये तो अभी हम लोगों ने देखा, और हैलो अल्केन्स मतलब अल्काइल हैलाइड्स और सिमिलर रिलेटिव मॉलिक्यूलर मास ड्यू टू इंटर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्ड. अब ये जो यहाँ पे हम लोग देख रहे ट्रेंड क्या है कि अमाइंस का बॉइलिंग पॉइंट अल्केन से ज्यादा होगा, इथर से भी ज्यादा होगा, अल्काइल हैलाइड से भी ज्यादा होगा. कीटोन एल्डिहाइड का नियर अबाउट सेम रहता है क्योंकि दोनों दोनों के केस में कार्बोनिल ग्रुप है, और अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा रहेगा, और सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट रहता है एसिड का बिकॉज ऑफ एसिड्स हैविंग ए टेंडेंसी टू फॉर्म ए डाइमर. अल्कोहल की टेंडेंसी रहती है टू फॉर्म इंटर मॉलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, कीटोन और एल्डिहाइड की भी रहेगी क्योंकि वहां पे ऑक्सीजन है ही, और अमाइंस के केस में तो इंटर मॉलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग रहता है. अभी देखा हम लोगों ने अल्केन के केस में ऐसा कुछ भी नहीं रहता है बिकॉज वो पोलर बॉन्ड फॉर्म नहीं करते, इथर के केस में भी नहीं, अल्किल हैलाइड के केस में भी. सो द NH बॉन्ड इज मोर पोलर देन द CH बॉन्ड बट लेस पोलर देन द OH बॉन्ड. जो बॉन्ड सबसे ज्यादा पोलर होगा उसकी सबसे ज्यादा टेंडेंसी रहेगी हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करने की, राइट? हाइड्रोजन बॉन्डिंग इन अमाइंस आर वीकर देन दोज ऑफ अल्कोहल्स. हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो अमाइंस में फॉर्म होती है वो अल्कोहल से थोड़ी कम ही रहती है, वीकर ही रहती है, और कार्बोक्सिलिक एसिड से भी कम रहती है, सो बॉइलिंग पॉइंट भी कम ही होगा. सो द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ अमाइंस आर लोअर देन दोज ऑफ करेस्पॉन्डिंग अल्कोहल्स और कार्बोक्सिलिक एसिड. सो द ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आर अल्केन का बॉइलिंग पॉइंट इज लेस देन द इथर, इथर हैविंग अ बॉइलिंग पॉइंट लेस देन अल्काइल हैलाइड, अल्काइल हैलाइड का कम रहेगा अमाइंस से, अमाइंस का कम रहेगा कीटोन्स एंड एल्डिहाइड, एंड एल्डिहाइड और कीटोन का बॉइलिंग पॉइंट अल्कोहल से कम रहेगा, एंड अल्कोहल हैविंग ए लेस बॉइलिंग पॉइंट देन एसिड. दैट मीन्स सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट किसका है? कार्बोक्सिलिक एसिड का. उसके बाद नंबर आएगा अल्कोहल का, उसके बाद नंबर आएगा कीटोन एल्डिहाइड, देन अमाइंस, देन अल्किल हैलाइड्स, इथर एंड फाइनली अल्केन. सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ट्रेंड, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है. इसमें से अगर तीन चार भी एग्जाम्पल्स आपके एग्जाम क्वेश्चन में आ जाए और आपको पूछा जाए गिव द ऑर्डर ऑफ बॉइलिंग पॉइंट्स, तो ऐसे अगर पूछा जाता है तो आपको आंसर लिखते आना चाहिए. ओके, सो दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट टर्म, कंपेरेटिव कंपेरिजन इन बिटवीन द बॉइलिंग पॉइंट्स ऑफ डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. नाउ द नेक्स्ट फिजिकल प्रॉपर्टी इज सोलिबिलिटी ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी अमाइंस. अब सोलिबिलिटी किसमें? सोलिबिलिटी मोस्टली तो हम लोग वाटर में ही देखते हैं, ठीक है? सो ऑल थ्री ऑर्गेनिक एलिफेटिक अमाइंस आर हैविंग ए टेंडेंसी टू फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्डिंग विद वाटर मॉलिक्यूल्स, और जो ज्यादा वाटर वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करते हैं वो मोर सोल्यूबल रहता है, ये तो सबको पता है, राइट? तो सबसे ज्यादा टेंडेंसी किसकी रहेगी वाटर में सोल्यूबल होने की? प्राइमरी की होगी, सेकेंडरी की होगी, या टर्शियरी अमाइन की होगी? जस्ट इमेजिन दैट मोर द हाइड्रोजन बॉन्डिंग मोर विल बी द सोल्युबिलिटी. रिमेंबर, मोर द हाइड्रोजन बॉन्डिंग विथ वाटर मॉलिक्यूल मोर विल बी द सोल्युबिलिटी इन वाटर. सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट सेंटेंस वी कैन से दैट प्राइमरी अमाइन हैविंग ए टेंडेंसी टू फॉर्म मोर हाइड्रोजन बॉन्डिंग विथ वाटर मॉलिक्यूल, so primary amine is more and more soluble in water than secondary, or secondary say than tertiary. Okay, so the lower amines, that means with chain length up to 4 carbon atom per molecule, are very soluble in water because they form hydrogen bond with water
मॉलिक्यूल्स, राइट। मतलब लोअर मेंबर से, लोअर मेंबर्स मतलब क्या है कि चेन लेंथ कितने रहेंगे, 4 कार्बन एटम की। अब जितने ज्यादा कार्बन एटम बढ़ेंगे ना, 4 कार्बन से अगर ज्यादा मॉलिक्यूल्स है तो हाइड्रोफोबिक नेचर वाले मॉलिक्यूल्स बढ़ रहे, राइट। और हाइड्रोफोबिक नेचर वाले मॉलिक्यूल्स अगर वहां पे चेन में इंक्रीज हो रहे तो ऑब्वियसली वाटर की, वाटर में क्या होगा, सोलुबिलिटी डिक्रीज होगी, ठीक है, ड्यू टू इंक्रीज इन साइज ऑफ हाइड्रोफोबिक अल्काइल ग्रुप्स, वाटर में सोलुबिलिटी डिक्रीज होगी, ठीक है। सो द लोअर अमाइंस विद द चेन लेंथ अप टू 4 कार्बन एटम्स पर मॉलिक्यूल आर वेरी सोल्युबल इन वाटर बिकॉज दे कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स विद वाटर मॉलिक्यूल्स। द सोल्युबिलिटी ऑफ अमाइंस इज डिक्रीजेस विद द इंक्रीजिंग नंबर ऑफ कार्बन एटम्स इन द चेन्स। मतलब ये सिंपल वंडा है कि जितने ज्यादा कार्बन एटम चेन में इंक्रीज होंगे सोल्युबिलिटी डिक्रीज होगी बिकॉज अल्काइल ग्रुप्स आर हाइड्रोफोबिक इन नेचर। हाइड्रोफोबिक, हाइड्रा मीन्स वाटर एंड फोबिक मीन्स हेटिंग, वाटर को हेट करने वाले ग्रुप्स है वो, और वाटर को हेट करने वाले ग्रुप्स होंगे तो वाटर के पीछे जाएंगे क्या, नहीं, वो तो वाटर को रिपेल ही करेंगे, दैट मीन्स ऑब्वियसली सोल्युबिलिटी डिक्रीज होगी। सो जितनी ज्यादा चेन बढ़ती जाएगी उतनी सोल्युबिलिटी डिक्रीज होती जाएगी, ठीक है। सो अमाइंस आर सोल्युबल इन द ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, मतलब मोर नंबर ऑफ कार्बन एटम्स वाले जो अमाइंस रहेंगे, हायर मेंबर्स ऑफ अमाइंस रहेंगे, वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में भी सोल्युबल रहेंगे। नाउ अमाइंस हैविंग अ टेंडेंसी टू टू बी वाटर सोल्युबल बिकॉज ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंटरेक्शन विद वाटर मॉलिक्यूल्स। वाटर में जो हाइड्रोजन है उसके साथ इंटरेक्शन करता है अमाइन अपने अमाइंस का नाइट्रोजन आइटम, ठीक है। देखो वाटर में जो हाइड्रोजन है, यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, जो वाटर का हाइड्रोजन आइटम है उसके साथ भी ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करेगा। मतलब नाइट्रोजन की टेंडेंसी होनी चाहिए कि जहां हाइड्रोजन दिखा वहां से उसको अपनी तरफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म कर लो, राइट। सो वाटर अमाइंस हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंटरेक्शन विद द वाटर मॉलिक्यूल, दैट मीन्स अमाइंस हैविंग ए फ्यूअर देन 6 कार्बन एटम्स आर इनफाइनाइटली वाटर सोल्युबल। सो ड्यू टू दिस फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाटर अमाइंस, लोअर मेंबर्स ऑफ अमाइंस आर वाटर सोल्युबल। जैसे चेन लेंथ इंक्रीज होती है दैट मीन्स सोल्युबिलिटी डिक्रीज होती है, ठीक है। जैसे जैसे चेन लेंथ इंक्रीज होगी वैसे वैसे सोल्युबिलिटी भी डिक्रीज होगी। So, this is the solubility of amines in water molecules. Now our next topic is basicity of amines. ठीक है, basicity of amines जो अभी बहुत important topic है। Now basicity of amines मतलब amines क्या होगा, basic in nature होगा। Now what is the meaning of base? तीन तीन थेरीज है जो बेस को एक्सप्लेन करती है। कौन सी तीन थेरीज है, विच ऑफ दोस? वन इज अरेनियस थेरी, देन सेकंड वन इज लॉरी ब्रॉन्स्टेड थेरी, एंड थर्ड वन इज द लेविस कंसेप्ट। ऑलरेडी हम लोगों ने ये स्टडी किया है इन आयोनिक इक्विलिब्रिया, देर आर 3 थेरीज। सो अकॉर्डिंग टू अरेनियस थेरी तो वो तो एक्वियस मीडिया में काम करती है। लॉरी ब्रॉन्स्टेड थेरी में जो एच प्लस आयन को एक्सेप्ट करता है, दैट मींस प्रोटॉन एक्सेप्टर, और अकॉर्डिंग टू लेविस कंसेप्ट लोन पेयर डोनर, जो इलेक्ट्रॉन पेयर को या लोन पेयर को डोनेट करते हैं, दैट इज कॉल्ड एज द बेस। सो ऑन द बेसिस ऑफ दिस थर्ड थ्योरी, दैट मींस लेविस कंसेप्ट थ्योरी, अकॉर्डिंग टू लेविस कंसेप्ट थ्योरी द लोन पेयर डोनर और इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर इज द बेसिक इन नेचर। सो इन केस ऑफ अमाइंस नाइट्रोजन हैविंग ए वन लोन पेयर, right, and because of that lone pair nitrogen donates lone pair to other species, jisko zarurat hai usko donate karega, no doubt. So because of that donation amines act as a basic in nature, that means the lone pair of electrons and nitrogen atom makes the amines basic and nucleophilic in nature. Ab wo kisko donate karega, ऑब्वियसली वो किसको डोनेट करने वाला है, वो एसिड को डोनेट करेगा, एसिड को जरूरत होगी ना इलेक्ट्रॉन्स की,
उसके बाजू वाला एसिड ही रहेगा. सो दे रिएक्ट्स विद द एसिड टू फॉर्म एसिड बेस साल्ट्स एंड दे रिएक्ट विद द इलेक्ट्रोफाइल्स. सी हियर, ये अपना अमाइन है और ये अपना एसिड है. ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ पे जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर के कारण वो हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट कर रहा है. दैट मीन्स दिस बिकम ए साल्ट. मतलब यहाँ पे सॉरी लॉरी ब्रॉन्स्टेड कॉन्सेप्ट की थ्योरी यहाँ पे अप्लाई हुई. नाउ सी हियर, दिस इज द स्ट्रक्चरल फार्मूला ऑफ इनकमिंग हाइड्रोजन. जो कि नाइट्रोजन यहाँ पे अटैच होगा नाइट्रोजन को, तो यहाँ पे अमोनिया लिया था बेसिकली, और यहाँ पे हाइड्रोजन एटम शो किया है. दैट इज इनकमिंग हाइड्रोजन अटैच टू द लोन पेयर. मतलब अमोनिया के साथ अगर दिस एक्वियस मीडिया वाला एस्ट्रियो पॉजिटिव हाइड्रोनियम आयन रिएक्ट करे तो इट फॉर्म अमोनियम आयन. दैट मीन्स इसने हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट किया. सो हाइड्रोजन एक्सेप्टेड इज ऑल्सो ए बेस ना. NH3 ने यहाँ पे भी हाइड्रोजन को एक्सेप्ट किया, मतलब इट इज ऑल्सो एक्ट एज अ बेसिक इन नेचर. Now the basicity of amines is explained on the basis of pKb value. pKb value of base, that is proton dissociation constant for base is nothing but a pKb value. So यहाँ पे आप लोगों को क्या दिख रहा है pKb value का जो trend है, pKb value pKb value का जो trend है यहाँ पे देखो क्या होगा. अमोनिया की पीकेबी वैल्यू है 4.74, देन प्राइमरी अमाइन की है, मतलब ये प्राइमरी अमाइन में आ रहा है ना, मिथाइल अमाइन, इथाइल अमाइन, साइक्लोहेक्साइल अमाइन, 3.36, 3.19, 3.34. सेकेंडरी अमाइन डायमिथाइल अमाइन, डाइथाइल अमाइन हैविंग ए पीकेबी वैल्यू 3.27, 3.02. एंड लास्टली टर्शियरी अमाइंस इन दैट ट्राइमिथाइल अमाइन एंड ट्राइथाइल अमाइन. ट्राइमिथाइल अमाइन having a pKb value 4.19 and triethyl amine 3.25. मतलब सबसे ज्यादा यहाँ पे किसकी pKb value है, ये आ गया 4.76, मतलब वन नंबर पे. ठीक है, ये हो गया वन नंबर पे. उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि ये 3.6, एक एक ले लेते हैं एग्जाम्पल, और ये है फिर सेकेंड नंबर पे राइट ट्राइथाइल अमाइन, और फिर ये आता है टर्शरी सॉरी प्राइमरी, और ये आता है फोर्थ नंबर पे. सो जितनी ज्यादा पीकेबी वैल्यू रहेगी ना उतना वीक बेस रहेगा, और जितनी कम पीकेबी वैल्यू रहती है उतना स्ट्रॉन्ग बेस रहता है. सो फ्रॉम दिस ट्रेंड वी कैन से दैट, ये ट्रेंड क्या बोलता है कि ये ट्रेंड शो कर रहा है, द ट्रेंड इन द इज इन द ऑब्जर्व pKb values एंड द बेसिक स्ट्रेंथ ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी अमाइंस क्या रिप्रेजेंट कर रहा है. द ऑर्डर ऑफ pKb वैल्यू इज अमोनिया की pKb वैल्यू ज्यादा है देन प्राइमरी अमाइन देन सेकेंडरी अमाइन, एंड सेकेंडरी अमाइन इज लेस pKb वैल्यू देन टर्शियरी अमाइन राइट. सो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इफ द pKb वैल्यू इज इंक्रीजेस बेसिसिटी डिक्रीजेस. तो अमोनिया की सबसे ज्यादा पीकेबी वैल्यू होगी, मतलब उसका बेसिसिटी क्या होगा, सबसे कम, तो वो वीक बेस हुआ. देन अमोनिया इज वीक बेस देन प्राइमरी अमाइन, प्राइमरी अमाइन इज वीक बेस देन सेकेंडरी अमाइन, बट द सेकेंडरी अमाइन इज स्ट्रॉन्ग बेस देन टर्शियरी अमाइन. देखो यहाँ पे साइन चेंज हो गया ड्यू टू बिकॉज ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट, ऑन द बेसिस ऑफ पीकेबी वैल्यू. पीकेबी वैल्यू यहाँ पे देख सकते हो आप लोग, पीकेबी वैल्यू यहाँ पे टर्शियरी अमाइन की क्या है 4.19, ठीक है, ट्राइमिथाइल अमाइन की है 4.19 राइट. सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट, सो हियर पीकेबी वैल्यू ऑफ टर्शियरी अमाइन इज मोर देन द सेकेंडरी अमाइन. सो पीकेबी वैल्यू ज्यादा है तो उसका बेसिसिटी क्या होगा, लेस होगा देन सेकेंडरी अमाइन. सो द ट्रेंड इज दैट अमोनिया इज लेस बेसिक देन प्राइमरी अमाइन, प्राइमरी अमाइन इज लेस बेसिक देन सेकेंडरी अमाइन, बट द सेकेंडरी अमाइन इज मोर बेसिक देन टर्शियरी अमाइन. नाउ दिस ट्रेंड, ये जो ट्रेंड है, ये जो उल्टा पुल्टा ट्रेंड है, ये अब क्यों इससे शो हो रहा है, ये हम लोग अभी एक्सप्लेन करेंगे. एंड दिस कैन बी एक्सप्लेन by three theories or three effects. So
ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी अमाइंस क्या था? सबसे ज्यादा किसका रहेगा? फिर सेकेंडरी अमाइन, फिर उससे ज्यादा बेसिक रहेगा प्राइमरी अमाइन, उससे ज्यादा टर्शियरी और सबसे कम बेसिक रहेगा अमोनिया. सो अमाइंस आर द बेसिक इन नेचर एज दे हैव द लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ये तो अभी हम लोगों ने देखा था. देयरफॉर दे हैव अ स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी टू डोनेट हिज लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टू द इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर. मतलब जिसके पास, जिसको जरूरत है ना इलेक्ट्रॉन्स की, उसको वो डोनेट करेगा. द स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट एसिड फॉर्म इज डिपेंडेंट ऑन द एक्सटेंट ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग एंड द ग्रेटर द नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स ऑन नाइट्रोजन विच इज मोर स्टेबल इज द कॉन्जुगेट एसिड. सो ये जो ट्रेंड अभी हम लोगों ने देखा है ऑर्डर ऑफ बेसिसिटी का, सेकेंडरी इज मोर बेसिक देन प्राइमरी, प्राइमरी इज मोर बेसिक देन टर्शियरी, एंड टर्शियरी इज मोर बेसिक देन अमोनिया. ये जो ट्रेंड है, दिस बेसिसिटी ऑफ अमाइन इज अफेक्टेड बाय थ्री इफेक्ट्स. अब वो इफेक्ट कौन से है? नाउ द फर्स्ट इफेक्ट इज इन्फ्लुएंस ऑफ प्लस आई इफेक्ट. अब हम लोग ये डिफरेंट डिफरेंट फेज में स्टडी करेंगे इसकी बेसिसिटी को. तो फर्स्ट फेज हम लोग लेंगे गैसियस फेज में. गैसियस फेज में प्लस आई इफेक्ट का क्या इन्फ्लुएंस होता है ऑन बेसिसिटी ऑफ अमाइंस पे. नाउ प्लस आई इफेक्ट मतलब क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन्स को, इलेक्ट्रॉन्स डोनेटिंग ग्रुप अगर किसी कोई स्पीसीज पे प्रेजेंट है या अटैच है, तो इलेक्ट्रॉन्स उसको डोनेट करेगा एंड बिकॉज ऑफ द डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स शोज द प्लस आई इफेक्ट. ओके, सो इन केस ऑफ अल्काइल अमाइन, बिकॉज ऑफ अल्काइल ग्रुप्स, मीन्स अल्काइल ग्रुप्स क्या है, तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नेचर शो करता है बिकॉज ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट, राइट. सो इन केस ऑफ अल्काइल अमाइन, बिकॉज ऑफ अल्काइल ग्रुप्स विच इज हैविंग ए प्लस आई इफेक्ट, हेंस इट डोनेट्स द इलेक्ट्रॉन पेयर. किसको डोनेट करेगा? That means it pulls the electrons towards the nitrogen atom. ये दिख रहे हैं ना आप लोगों को यहाँ पे एरो? This is ammonia. Nitrogen, hydrogen, hydrogen atom. There is no any alkyl group. In case of primary amine, कितने alkyl group है? One alkyl group है. In case of secondary amine, two alkyl group है. In case of tertiary amine, three alkyl groups है. तो ये जो अल्काइल ग्रुप्स है, इनकी टेंडेंसी क्या रहती है? इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग नेचर है बिकॉज ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट. तो ये इलेक्ट्रॉन्स किसको तरफ पुल करेंगे, किसको देंगे? ऑब्वियसली वो नाइट्रोजन को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, राइट. सो इलेक्ट्रॉन पुल्स टुवर्ड्स द नाइट्रोजन एटम. सो एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑन द इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे रहेंगे? नाइट्रोजन पे रहेंगे. और जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स नाइट्रोजन पे रहेंगे, उतना ज्यादा वो इजिली डोनेट कर पाएगा, राइट. जितना ज्यादा वो इजिली डोनेट कर पाएगा, और जो ज्यादा डोनेट करेगा वो मोर बेसिक रहेगा. ये तो अभी हम लोगों ने देखा था, क्योंकि लेविस कॉन्सेप्ट ही बोलता है कि इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर इज द बेसिक इन नेचर. तो कौन सबसे ज्यादा डोनेट करेगा इलेक्ट्रॉन्स को? अमोनिया के पास तो कोई नहीं है, इस नाइट्रोजन के जितने रहेंगे उतने ही रहेंगे. प्राइमरी अमाइन के पास तो एक ही अल्काइल ग्रुप है, वो थोड़ा सा इलेक्ट्रॉन ज्यादा रहेंगे नाइट्रोजन के पास. सेकेंडरी अमाइन के पास दो दो अल्काइल ग्रुप है, तो ये जो नाइट्रोजन पॉजिटिव चार्ज दिख रहा है, ये थोड़ा मोर स्टेबल रहेगा. और यहाँ पे टर्शियरी के केस में तो तीन तीन अल्काइल ग्रुप है, तो यहाँ पे ये सबसे ज्यादा मोर स्टेबल रहेगा. और जो मोर स्टेबल है वो सबसे ज्यादा बेसिक इन नेचर है, जो इलेक्ट्रॉन्स कुछ इजिली डोनेट कर सकते हैं, राइट. सो ये जो अल्काइल ग्रुप से, इट एक्सर्ट्स द इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग इंडक्टिव, दैट मींस प्लस आई इफेक्ट, व्हिच स्टेबलाइजेस द पॉजिटिव चार्ज. यहाँ पे क्या हुआ है, ये जो अमोनिया था पहले, उसने हाइड्रोजन को अपनी तरफ खींच के यहाँ पे क्या आएगा, अमोनियम आयन फॉर्म हुआ है. तो नाइट्रोजन पे कौन सा चार्ज आने वाला है? पॉजिटिव चार्ज. अब ये जो पॉजिटिवली चार्ज नाइट्रोजन आइटम रहेगा, जिसके केस में वो सबसे ज्यादा स्टेबल रहेगा, वो सबसे मोर बेसिक इन नेचर रहेगा. नाउ सी, अल्काइल ग्रुप एक्सर्ट्स इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग इंडक्टिव इफेक्ट, राइट, दैट मीन्स प्लस आई इफेक्ट, विच स्टेबिलाइजेस द पॉजिटिव चार्ज. अब सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी क्या होगी? फ्रॉम अमोनिया टू टर्शियरी अमाइन हम लोग स्टेबिलिटी क्या करें बोल सकते हैं नाइट्रोजन आइटम की? इट इंक्रीजेस, इंक्रीज हो रही है ना. ये कम स्टेबल है, ये थोड़ा ज्यादा स्टेबल है, ये इससे भी ज्यादा स्टेबल है, और सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा?
टर्शरी हो रहा है, सो ये इंक्रीज हो रही है फ्रॉम दिस साइड फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. ओके, सो एज वी मूव फ्रॉम conjugate acid of ammonium ion to that of tertiary amine, the number of alkyl groups increases. किसको bonded? Nitrogen को bonded जो alkyl groups से वो increased हो रहा है. So nitrogen के जो positive charge है वो more stabilized हो रहा है. That means it increasing the stabilization of conjugate acids. Therefore it increases the order of basicity. So in case of gas phase, that means naked molecules, for the naked molecule the order of basicity is kya rahegi, jo sabse zyada stable ho, sabse zyada sorry jo nitrogen atom positively charged nitrogen atom jo sabse zyada stable hai wo more basic rahega. मतलब टर्शरी इज मोर बेसिक देन सेकेंडरी, सेकेंडरी इज मोर बेसिक देन प्राइमरी, एंड प्राइमरी इज मोर बेसिक देन अमोनिया. मतलब अमोनिया सबसे कम और टर्शरी सबसे ज्यादा. ये कौन से फेज में? गैसियस फेज में. सो द ऑर्डर क्या रहेगी? टर्शरी इज मोर बेसिक देन सेकेंडरी, सेकेंडरी इज मोर देन प्राइमरी, एंड दिस इज बिकॉज ऑफ द इंडक्टिव इफेक्ट ऑफ अल्काइल ग्रुप स्प्रेडिंग द पॉजिटिव चार्ज इन द प्रोटोनेटेड. ओके, सो ये हो गया अपना ट्रेंड. अभी क्या होगा ट्रेंड? कि टर्शरी इज ग्रेटर देन सेकेंडरी, सेकेंडरी इज ग्रेटर देन प्राइमरी, और उससे ज्यादा आएगा फिर सॉरी उससे कम आएगा फिर अमोनिया. ओके, नाउ इन विच केस? इन गैसियस फेज. नाउ दिस ड्यू टू प्लस आई इफेक्ट. ओके, सो दिस इज द ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी. NH3 is less basic stabilized than primary ammonium ion, then which is less stabilized than secondary ammonium ion, which is less stabilized than tertiary ammonium ion. मतलब सबसे ज्यादा stable tertiary, सबसे कम stable ये ammonium. तो order of basic strength क्या होगी? NH3 is less basic than primary, primary is less basic than secondary, secondary is less basic than tertiary. ठीक है, so ये होगी अपनी basis order of basicity in case of gas phase. Due to plus I effect. Now the second effect is solvation effect. Second effect is influence of solvation in case of liquid phase. अभी हम लोग study करेंगे in liquid phase. Now what is the meaning of solvation? Solvation is the process. कौन सी process है ये? Solvation is the process of interaction of molecules with the solvent molecules. Interaction of molecule with solvent molecule, or we can say a solvent molecule surrounded, sorry, our molecule, but organic molecule jo bhi hai, which is surrounded by a solvent molecule, that is called as the solvation. So influence of solvation, matlab yahan pe solvent hum log kaun sa use karenge? Water use as a solvent. सॉल्वेंट इज वाटर है, तो वाटर अपने अमाइन को पूरा सराउंड कर लेगा, दैट इज कॉल्ड एज द सॉल्वेशन. कौन से फेज में हम लोग ये स्टडी कर रहे हैं? इन लिक्विड फेज. ओके, सो द इन्फ्लुएंस ऑफ सॉल्वेशन बाय वाटर ऑन स्टेबिलाइजेशन ऑफ कॉन्जुगेट एसिड ऑफ एलिफेटिक अमाइंस एंड अमोनिया कैन बी रिप्रेजेंटेड एज शोन बिलो. अब देखो यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल है, तो वाटर मॉलिक्यूल क्या करेगा? वाटर में हाइड्रोजन है राइट, और वाटर में ऑक्सीजन भी है, तो ऑक्सीजन भी क्या करता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करता है. हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करके वो सराउंड कर लेगा अपने अमोनिया को, अपने अमाइंस को राइट. तो कहाँ कहाँ से सराउंड करेगा? नाउ सी हियर, यहाँ पे डायग्राम में दिख रहा है, दिस इज अपना अमोनियम आयन, ये नाइट्रोजन, ये चार हाइड्रोजन. नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज है, मतलब ये अमोनियम आयन. अब आ गया वाटर मॉलिक्यूल, वाटर में ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन पे दो दो लोन पेयर है, और बिकॉज ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होने के कारण ये हाइड्रोजन के साथ इजीली हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म कर सकता है अमोनियम आयन के हाइड्रोजन के साथ. तो फोर हाइड्रोजन एटम्स यहाँ पे प्रेजेंट है, तो फोर वाटर मॉलिक्यूल्स वहां पे अटैच होंगे इन केस ऑफ अमोनिया राइट.
अब हम लोग देखते हैं प्राइमरी अमाइन के केस में, प्राइमरी अमाइन के केस में क्या है, कैटायन है ना, मतलब तीन हाइड्रोजन एटम है, अमोनियम आयन है ना प्राइमरी का, यहाँ पे तीन वाटर मॉलिक्यूल सराउंड करेंगे। सेकेंडरी अमाइन में कितने वाटर मॉलिक्यूल रहेंगे, दो वाटर मॉलिक्यूल सराउंड करेंगे, यहाँ पे सेकेंडरी में दो हाइड्रोजन आइटम है तो उसमें दो वाटर मॉलिक्यूल सराउंड करेंगे, और टर्शरी अमोनियम आयन में एक ही हाइड्रोजन आइटम है तो एक ही वाटर मॉलिक्यूल सराउंड करेगा, राइट। सो जितने चार अमोनियम अमोनियम आयन के केस में चार वाटर मॉलिक्यूल सराउंड कर ले, प्राइमरी के केस में तीन वाटर मॉलिक्यूल सराउंड कर ले, और टर्शरी सेकेंडरी के केस में दो कर रहे और टर्शरी के केस में एक ही कर रहे। सो जितने चार, अब इसमें से मोस्ट स्टेबल कौन रहेगा, क्योंकि स्टेबिलिटी पे ही हम लोग बेसिसिटी डिस्कस कर रहे, राइट। सो व्हेनेवर इफ एनी अमाइन इज डिसॉल्व इन अ वाटर, इट सराउंड्स बाय ए वाटर मॉलिक्यूल डिपेंडिंग ऑन द प्रेजेंस ऑफ हाइड्रोजन एटम। सो जिसकी ज्यादा एनर्जी होगी वो मोस्ट लेस स्टेबल होगा, और जिसकी एनर्जी बहुत कम होगी वो मोस्ट स्टेबल रहेगा, ठीक है। नाउ अब स्टेबिलिटी कैसे डिस्कस होगी यहाँ पे, सी द सॉल्वेंट वाटर स्टेबिलाइजेस द कॉन्जुगेट एसिड्स बाय हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। अब ये जो सॉल्वेंट वाटर है वो कॉन्जुगेट एसिड ही है ना, वो अमोनियम आयन जो भी तैयार हुआ है कॉन्जुगेट एसिड से, तो उसको स्टेबिलाइज कर रहे ड्यू टू फॉर्मेशन ऑफ ए हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब हाइड्रोजन डायरेक्टली बॉन्ड किसको हो रहा है, नाइट्रोजन को, राइट। सो द नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम बॉन्डेड टू नाइट्रोजन डिक्रीजेस फ्रॉम 4 इन अमोनियम आयन टू 1 इन टर्शियरी अमोनियम आयन। सो एज अ रिजल्ट इज दैट अमोनियम आयन इज बेस्ट स्टेबिलाइज बाय सॉल्वेशन, वाइल द स्टेबिलाइजेशन बाय सॉल्वेशन इज वेरी पुअर इन टर्शियरी अमाइन टर्शियरी अमोनियम आयन। जितने ज्यादा वाटर मॉलिक्यूल सराउंड होंगे ना उतनी ज्यादा उसकी स्टेबिलिटी रहेगी पॉजिटिवली चार्ज आयन की, और उतनी कम उसकी एनर्जी रहेगी, और ये तो सबको पता है कि जितनी कम एनर्जी उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी, राइट। सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट ट्रेंड वी कैन से दैट इन वाटर मॉलिक्यूल दैट मीन्स इन लिक्विड फेज द ऑर्डर इज दैट सेकेंडरी इज क्या होगा यहाँ पे, सो इन केस ऑफ दिस लिक्विड फेज द ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी इज nothing but a ammonia is so as a result ammonium ion is the best stabilized by the solvation while the stabilization by solvation is very poor in tertiary ammonium ion. so here the order of stability क्या होगी अगर primary, secondary और tertiary और amine के बीच में अगर हम लोग देखते, क्योंकि जितना ज्यादा solvation उतनी ज्यादा stability ना, तो सबसे ज्यादा सॉल्यूशन किस में हो रहा है, अमोनिया में हो रहा है, उसके बाद प्राइमरी में, उसके बाद सेकेंडरी में, और सबसे कम हो रहा है टर्शरी में। सो ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी क्या होनी चाहिए, क्या होगी स्टेबिलिटी तो पता है तो उसके जैसे उसकी बेसिसिटी की भी स्टेबिलिटी, अमोनिया इज मोर बेसिक देन प्राइमरी, प्राइमरी इज मोर बेसिक देन सेकेंडरी, एंड सेकेंडरी इज मोर बेसिक देन टर्शरी इन लिक्विड फेज। अब दोनों फेज में ट्रेंड तो पूरा उल्टा आ रहा है, राइट।
पहले गैसियस फेज में हम लोगों ने देखा था कि टर्शरी सबसे ज्यादा है, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद प्राइमरी, सबसे कम था अमोनिया। और अब लिक्विड फेज में तो उल्टा ही हो गया, अमोनिया सबसे ज्यादा है, प्राइमरी सेकेंडरी तो बीच में ही है और टर्शरी आ गया सबसे लास्ट, राइट। तब ये पहला वाला मतलब परफेक्ट है या सेकेंड वाला परफेक्ट है, सो कंफ्यूजन बहुत ज्यादा बढ़ गया। सो बेटर वे इज दैट कि इसको कंबाइंडली स्टडी करते, दोनों इफेक्ट को कंबाइंडली स्टडी करते, सो व्हाट विल बी द रिजल्ट, ठीक है। सो बाय कंबाइन इन्फ्लुएंस क्या होगा, बिकॉज ऑफ प्लस आई इफेक्ट एंड सॉल्वेशन ऑन स्टेबिलाइजेशन, इफ द कॉन्जुगेट एसिड ऑफ एलिफेटिक कंबाइंड डिसाइड्स द ऑब्जर्व बेसिक स्ट्रेंथ एंड पीकेपी वैल्यूज, दीज टू इन्फ्लुएंसिंग फैक्टर्स ऑपरेट इन अपोजिट डिरेक्शन, राइट। मतलब सॉल्वेशन जब हम लोगों ने स्टडी किया था, ठीक है, पहले प्लस आई इफेक्ट देखते, प्लस आई इफेक्ट के केस में फ्रॉम अमोनिया टू टर्शरी तक जाते हैं तो अपनी बेसिसिटी इंक्रीज हो रही है, राइट। सबसे ज्यादा बेसिक था ये टर्शरी, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, बट इन केस ऑफ सॉल्वेशन फ्रॉम टर्शरी से अमोनिया तक आता है आते हैं तो बेसिसिटी इंक्रीज हो रही है, मतलब सबसे पहले रहेगा ये, उसके बाद ये, और उसके बाद ये, उसके बाद ये, राइट। तो ये जो टर्शरी अमाइन है, ठीक है, टर्शरी अमाइन सॉल्वेशन वेरी पुअरली शो कर रहा है, राइट, सॉल्वेशन वेरी पुअरली शो कर रहा है, और ये जो अमोनिया है ये प्लस आई इफेक्ट वेरी पुअरली शो कर रहा है, करेक्ट, प्लस आई इफेक्ट वेरी पुअरली शो कर रहा है। बट इन केस ऑफ प्राइमरी और सेकेंडरी अमाइन, प्राइमरी अमाइन प्लस आई इफेक्ट कम शो कर रहा है देन सेकेंडरी अमाइन, बट सॉल्वेशन इफेक्ट ज्यादा शो कर रहा है। और सेकेंडरी अमाइन के केस में सेकेंडरी अमाइन प्लस आई इफेक्ट ज्यादा शो कर रहा है प्राइमरी अमाइन से, बट सॉल्वेशन इफेक्ट कम शो कर रहा है। एंड ऑन द बेसिस ऑफ प्लस आई इफेक्ट वी कैन से दैट, मतलब सबसे ज्यादा अगर जो प्लस आई इफेक्ट का शो करे तो सेकेंडरी अमाइन सबसे ज्यादा बेसिक हो सकता है, ठीक है। इनको और इनको तो अलग ही कर देंगे क्योंकि ये सिर्फ एक एक इफेक्ट के कारण ही बेसिसिटी शो कर रहे हैं, बट ये बीच वाले जो है ना प्राइमरी और सेकेंडरी, ये दोनों इफेक्ट के कारण बेसिसिटी शो कर सकते हैं, प्लस आई इफेक्ट भी और सॉल्वेशन इफेक्ट भी। सो नेट रिजल्ट क्या हो सकता है, एज वी मूव फ्रॉम NH3 टू RNH2 टू R2NH, द बेसिक स्ट्रेंथ इज इंक्रीजेस ड्यू टू बेटर स्टेबिलाईजेशन ऑफ करस्पॉन्डिंग कॉन्जुगेट एसिड, बट टर्शरी अमाइन इज वीकर बेस देन सेकेंडरी अमाइन बिकॉज ऑफ स्टेबिलाईजेशन ऑफ कॉन्जुगेट एसिड ऑफ टर्शरी अमाइन बाय सॉल्वेशन इज वेरी पुअर। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि ये वेरी पुअरली सॉल्वेशन शो कर रहे हैं तो इसका बेसिसिटी तो कम ही होगा, ये वेरी पुअरली प्लस आई इफेक्ट शो कर रहे हैं तो इसका बेसिसिटी भी सबसे कम होगा, ठीक है। बट बचे कौन से, प्राइमरी और सेकेंडरी, सेकेंडरी में प्लस आई इफेक्ट सबसे ज्यादा शो हो रहा है, प्लस आई इफेक्ट ज्यादा हो रहा है देन प्राइमरी से, सो ट्रेंड मस्ट बी कैसा होना चाहिए, ट्रेंड इज दैट जो हम लोगों ने पहले ही देखा था ये वाला, दिस इज सेकेंडरी अमाइन क्या होगा, ये वाला सेकेंडरी अमाइन इज मोर बेसिक देन प्राइमरी अमाइन विच इज मोर बेसिक देन टर्शरी अमाइन विच इज मोर बेसिक देन अमोनिया। सो अगर आपको एग्जाम में आता है गिव द बेसिसिटी ऑर्डर फॉर सेकेंडरी प्राइमरी टर्शरी एंड अमोनिया, तो आपकी ऑर्डर ऐसी ही होनी चाहिए, रीजन इज दैट बाय द सॉल्वेशन इफेक्ट एंड बाय द प्लस आई इफेक्ट, ओके। सो आपको एग्जाम में आ सकता है व्हाई अमोनिया इज लेस बेसिक देन एलिफेटिक अमाइंस और अल्किल अमाइंस, तो आपका आंसर होना चाहिए इन केस ऑफ अल्काइल अमाइंस प्लस आई इफेक्ट इज मोर, प्लस आई इफेक्ट इज द इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग इफेक्ट एंड विच पुल्स द इलेक्ट्रॉन टुवर्ड्स द नाइट्रोजन आइटम, सो एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑन नाइट्रोजन आइटम विच आर अवेलेबल फॉर द डोनेशन बाय नाइट्रोजन आइटम इन अल्काइल अमाइंस, सो दैट्स व्हाई अल्काइल अमाइंस आर मोर बेसिक देन अमोनिया, ओके। नाउ एलिफेटिक अमाइंस आर स्ट्रॉन्गर बेसिस देन द एरोमेटिक अमाइंस बिकॉज ऑफ द रेजोनेंस इन एरोमेटिक अमाइंस,
are the basicity of aromatic amines or aryl amines. Now, aryl amines are less basic than aliphatic amines. Why? Reason kya hai? Dekho. In case of aliphatic amines, lone pair jo rehti hai, nitrogen pe hi rehti hai. वो इधर उधर घूमती नहीं है, रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं होती है. बट एरोमेटिक अमाइन में, एरोमेटिक अमाइन मतलब क्या है, बेंजीन रिंग पे NH2, एनिलीन का एग्जांपल लिया जाए तो बेंजीन रिंग क्या है, पाई बॉन्ड प्रेजेंट है. पाई बॉन्ड में ये लोन पेयर जो नाइट्रोजन की रहेगी वो चुपचाप बैठी रहेगी कि यहाँ पे नहीं ना, वो ये पाई बॉन्ड के साथ खेलने जाएगी. दैट मीन्स इट इन्वॉल्व इन द रेजोनेंस. और रेजोनेंस में जैसे वो इन्वॉल्व होगी तो वो इन्वॉल्व होगी ना, किसी के साथ एंगेज हो रही है, बेंजीन के साथ वो ऑलरेडी एंगेज हो चुकी है, तो वो अवेलेबल रहेगी फॉर डोनेशन? नो, इट इज लेस अवेलेबल फॉर डोनेशन इन कंपैरिजन विद एलिफेटिक अमाइंस. सो दैट्स वेयर एलिफेटिक अमाइंस आर द स्ट्रॉन्गर बेसिस देन द एरोमेटिक अमाइंस. ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है. और 101% बेसिसिटी ऑफ अमाइंस पे क्वेश्चन रहता है. So aromatic amines are much weaker bases than the aliphatic amines or ammonia. For example, aniline is the less basic than cyclohexylamine by nearly a million times. अब देखो यहाँ पे दो examples है. This is aniline, this is cyclohexylamine. This is cyclohexylamine मतलब दोनों primary amine ही है. But ये cyclohexyl group है, hexane है वो, वहाँ पे कोई pi bond नहीं है. तो ये nitrogen की lone pair यहाँ पे involve होगी क्या? यहाँ पे delocalized होगी? नहीं होगी, वो nitrogen पे चुपचाप बैठी रहेगी. बट ये जो वाली लोन पेयर नाइट्रोजन पे है वो बेंजीन रिंग पे जाके वहां पे रेजोनेंस तैयार करके वापस भी आएगी. दैट मींस इट इज दिस लोन पेयर इज मोर अवेलेबल एंड दिस लोन पेयर इज लेस अवेलेबल. और जो लेस अवेलेबल रहेगा वो लेस बेसिक रहेगा, जो मोर अवेलेबल रहेगा वो मोर बेसिक रहेगा. सो एनिलीन इज द लेस बेसिक देन साइक्लोहेक्सिल. अब रीजन तो अभी हमने आपको बताया कि वो रेजोनेंस स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा. NH3 ग्रुप कितने रेजोनेंस स्ट्रक्चर फॉर्म कर सकता है? यहाँ पे देखो रेजोनेंस स्ट्रक्चर, ये यहाँ पे लोन पे इन्वॉल्व हो चुकी है, फिर ये पाई बॉन्ड शिफ्ट होगा, इलेक्ट्रॉन वहाँ पे निगेटिव चार्ज आएगा, फिर से निगेटिव चार्ज डिलोकलाइज्ड होगा, तो यहाँ पे ये पाई बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा. एंड फाइनली हियर दिस इलेक्ट्रॉन पेयर shifted over this and this pi bond electron, that is pi electron shifted over on nitrogen atom. So we get this newly so we get this resonance structure. So how many resonance structure form whenever aniline is there? It forms four resonance structure. So ये जो lone pair है ये delocalized हो रहे, वो resonance में involved हो रही है with benzene ring. So that's why ये donate करने के लिए available नहीं है easily. Correct. और जो donate करने के लिए easily available नहीं है उसकी basicity कमी होगी. और ये जो electron pair है यहाँ पे, ये example में देखो cyclohexylamine में ये जो lone pair है nitrogen पे वो localized है. इलेक्ट्रॉन पेयर इज लोकलाइज्ड और नाइट्रोजन एटम ये डीलोकलाइज्ड है, ये घूमती रहती है. एनिलीन की जो लोन पेयर है वो घूमती रहती है, डीलोकलाइज्ड है. और जो साइक्लोहेक्सिलामाइन में नाइट्रोजन पे लोन पेयर है वो लोकलाइज्ड है. और लोकलाइज्ड का पत्ता इजीली हो जाता है देन मिल जाता है देन डीलोकलाइज्ड. राइट. सो दिस साइक्लोहेक्सिलामाइन इज मोर बेसिक देन एनिलीन. अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स? अंडरस्टूड? Now the basicity of substituted aryl amines. अब resonance structure तो already हम लोगों ने देखा है कि nitrogen की जो lone pair है वो aryl amine में जो है वो delocalized है और वो interact करती रहती है aromatic ring के साथ with pi bonds. ठीक है. So substituted aryl amines की basicity क्या होगी? अब सब्स्टिट्यूएंट दो टाइप्स के रहते हैं. एक वन इज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग एंड अनदर वन इज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग. सो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग सब्स्टिट्यूएंट अगर अपने एनिलीन पे प्रेजेंट है, एरोमेटिक अमाइंस में है, तो क्या इफेक्ट होगा बेसिसिटी पे? और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है या डोनेटिंग है तो व्हाट विल बी द इफेक्ट? ओके, नाउ सी द ग्रेटर द इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इंडक्टिव इफेक्ट of the sp2 hybridized carbon atom of an aromatic compound amine compared with that of sp3 hybridized carbon atom of an aliphatic amine
and note the effect of substituent. Electron releasing group, that means electron donating group, if it is present, such as alkyl group, okay? If it is present on the aromatic amine, it increases the basicity. Now, how it increases the basicity? Increase karega basicity ko. Electron releasing group, electron donating group hai. तो वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा बेंजीन रिंग को, बेंजीन से इलेक्ट्रॉन जाएगा नाइट्रोजन की तरफ, और नाइट्रोजन की तरफ इलेक्ट्रॉन जाते तो वो डोनेशन के लिए इजीली अवेलेबल रहेंगे, राइट? सो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लाइक अल्काइल ग्रुप इंक्रीजेस द बेसिसिटी ऑफ एरोमेटिक अमाइंस. बट इंस्टेड ऑफ इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप, इफ इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स आर प्रेजेंट, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स को विड्रॉ करते फ्रॉम बेंजीन रिंग और फ्रॉम जो भी स्पीसीज है, खींचते रहते इलेक्ट्रॉन्स को खुद की तरफ, सच एज हैलोजन से, नाइट्रो ग्रुप से या कार्बोनिल ग्रुप से, ये जो ग्रुप से वो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, जिनको इलेक्ट्रॉन्स चाहिए रहते वो खींचते रहते, विड्रॉ करते रहते, तो वो क्या करेंगे, इट डिक्रीजेस द बेसिसिटी ऑफ एरोमेटिक अमाइंस बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ रेजोनेंस एंड इंडक्टिव इफेक्ट. अब वो कैसे डिक्रीज करेंगे, वो इलेक्ट्रॉन्स को खुद की तरफ खींचेंगे, तो वो इलेक्ट्रॉन्स को बेंजीन से इलेक्ट्रॉन को खींचेंगे, बेंजीन नाइट्रोजन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा, सो नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो जाएगी, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नाइट्रोजन की कम अगर होती है तो वो क्या किसी को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर पाएगा, तो नहीं कर पाएगा. सो दैट मीन्स इफ द इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप इज प्रेजेंट ऑन द एरोमेटिक अमाइंस देन इट इज लेस बेसिक. ओके, सो सब्स्टिट्यूएंट का इफेक्ट क्या होता है, समझ में आया? सो एग्जांपल्स, एग्जांपल देखो बेसिसिटी ऑफ एरोमेटिक अमाइन का. नाउ 3-nitroaniline इज अ स्ट्रॉन्गर बेस देन 4-nitroaniline. व्हाई? 3-nitroaniline एंड 4-nitroaniline क्या डिफरेंस है? एनिलीन पेरेंट है, ओनली सब्स्टिट्यूएंट जो है, नाइट्रो ग्रुप जो है, उसकी पोजिशन चेंज हो चुकी है. नाइट्रो ग्रुप इज द इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, राइट? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो, तो उसकी सिर्फ पोजिशन है, फर्स्ट केस में 3 थर्ड पोजिशन पे, सेकंड केस में 4th पोजिशन पे. अब 3-nitroaniline इज अ स्ट्रॉन्गर बेस देन 4-nitroaniline, व्हाई? व्हाट इज द रीजन? नाउ इन केस ऑफ 4-nitroaniline लोन पेयर जो रहेगी नाइट्रोजन की, वो डिलोकलाइज्ड हो सकती है बेंजीन रिंग के साथ, और डिलोकलाइज्ड होके वो फिर से नाइट्रोजन पे जाके डिलोकलाइज्ड होके फिर से वापस आ सकती है, राइट? या मतलब यहाँ पे रेजोनेंस स्ट्रक्चर बढ़ जाएंगे, करेक्ट? और जितने रेजोनेंस स्ट्रक्चर बढ़ेंगे उतनी वो नाइट्रोजन की लोन पेयर लेस अवेलेबल रहेगी, राइट? इन केस ऑफ 3-nitroaniline, सी हियर, 3-nitroaniline जो है, ठीक है, 3-nitroaniline ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर फॉर्म ही नहीं कर सकता. थर्ड पोजीशन पे अगर है अपना नाइट्रो ग्रुप तो वो रेजोनेंस स्ट्रक्चर ही नहीं फॉर्म कर सकते, इसीलिए यहाँ पे शो नहीं किया है. बट 4-nitroaniline फॉर्म से रेजोनेंस स्ट्रक्चर, सो जितनी ज्यादा रेजोनेंस स्ट्रक्चर वो तैयार कर सकते हैं उतनी ज्यादा, उतनी कम उसकी बेसिसिटी रहेगी. सो दैट्स व्हाई 3-nitroaniline इज द स्ट्रॉन्गर बेस देन 4-nitroaniline. New localization of the nitrogen lone pair onto the oxygen atom of the nitro group. Nitrogen की lone pair oxygen पे चली गई, किसके? Nitro group पे, oxygen पे. मतलब वो donation के लिए available नहीं है, वो इधर ही benzene ring के साथ, through benzene ring वो oxygen की तरफ पहुंच रही है. So that's why उसकी basicity decreased हो रही है. But in case of 3-nitroaniline ये possible ही नहीं होता है resonance structure. So that's why 3-nitroaniline is more basic. ऐसे examples आते हैं exam में comparatively. So aryl amines are much less basic than alkyl amines. मतलब aryl amines ये less basic है than alkyl amines. Why? Aryl amines मतलब aniline. ठीक है, example ले लो. Alkyl amines are less basic than amines. कौन से अमाइंस? एलिफेटिक अमाइंस और अल्काइल अमाइंस. व्हाई? नाउ सी, एनिलीन क्या है, विच कैन हैविंग ए, मतलब अरिल अमाइंस क्या है, लोन पेयर, ठीक है, वो लो जो लोन पेयर है वो बिजी है, किसके साथ बिजी है, रेजोनेंस में बिजी है बेंजीन रिंग के साथ. कितने रेजोनेंस फॉर्म करते हैं? 4-5 रेजोनेंस स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं, और बिकॉज ऑफ दैट रेजोनेंस स्ट्रक्चर वो जो एनिलीन है, वो जो अरिल अमाइन है, डज नॉट गिव ए लोन पेयर इजिली, और वो डोनेट ही नहीं कर पाती इजीली, तो उसकी बेसिसिटी तो कम ही हो जाएगी. बट ऐसा अल्काइल अमाइन में होता है क्या? अल्काइल अमाइन में जो
लोन पेयर नाइट्रोजन पे वो लोकलाइज कंडीशन में, और लोकलाइज होने के कारण इट इजिली अवेलेबल फॉर द डोनेशन. ओके, सो द लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एंड द नाइट्रोजन ऑफ एनिलीन आर कॉन्जुगेट टू द पाई इलेक्ट्रॉन्स ऑफ एरोमेटिक रिंग, दैट मीन्स इन द फॉर्म ऑफ रेजोनेंस, एंड आर देयरफॉर लेस अवेलेबल फॉर एसिड बेस केमिस्ट्री. प्रोटोनेशन जो होता है डिस्टर्ब द कॉन्जुगेशन. सब्स्टिट्यूएंट कैन ग्रेटली इन्फ्लुएंस द बेसिसिटी ऑफ एनिलीन. अभी हम लोगों ने देखा कि कौन सा सब्स्टिट्यूएंट बेसिसिटी को इंक्रीज करता है, कौन सा सब्स्टिट्यूएंट बेसिसिटी को डिक्रीज करता है. द इफेक्ट इज डिपेंडेंट अपॉन द नेचर एंड पोजिशन ऑफ द सब्स्टिट्यूएंट. ये जो इफेक्ट है वो किस पे डिपेंड करता है? नेचर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट एंड द पोजिशन ऑफ सब्स्टिट्यूएंट. नेचर ऑफ सब्स्टिट्यूएंट मीन्स वेदर इट इज इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग और वेदर इट इज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग. और अगर नेचर पे तो डिपेंड है, और पोजिशन भी सब्स्टिट्यूएंट की बहुत माइंड करती है. Now see here. If the electron donating substituent is present, then it increases the basicity of amines. कैसे increase करता है? Already मैंने आपको बताया था कि already वो electron donating है, वो electron donate करेगा. Electron donate कर गया तो electrons through benzene ring nitrogen की तरफ जाएंगे और nitrogen की electron density अपने आप reach होगी और easily electron donation के लिए available रहेगी. और जो electron easily donate कर सकता है वो base तो होता ही है. Electron withdrawing group decreases the basicity of amines. इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन खींचता रहता है, खुद की तरफ खींचता रहता है, तो नाइट्रोजन की जो इलेक्ट्रॉन पेयर रहेगी वो भी अपनी तरफ खींच लेगा. तो जो नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन पेयर अवेलेबल रहेगा, अमाइंस के जो इलेक्ट्रॉन पेयर रहेंगे वो अवेलेबल रहेंगे डोनेशन के लिए? नहीं रहेंगे. और जो डोनेट ही नहीं कर पाएगा वो बेस कैसे एक्ट हो सकता है? राइट. सो द इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप डिक्रीजेस द बेसिसिटी ऑफ अमाइंस. नाउ सी हियर एग्जाम्पल्स. वॉट इज दिस? CH3CH2NH2, that means this is ethyl amine. और यहाँ पे है CH2CLCH2NH2, मतलब chloroethyl amine. So this is plain ethyl amine, this is chloroethyl amine. Halogen is here, और halogen की tendency क्या रहती है? Electron withdrawing. अब सबसे ज्यादा basic कौन होगा? ऐसे examples आते हैं exam में, ये ज्यादा basic होगा या ये ज्यादा basic होगा? This is plain ethyl amine, मतलब इसकी जो लोन पेयर रहेगी नाइट्रोजन की वो इजिली डोनेशन के लिए अवेलेबल रहेगी. और यहाँ पे Cl ग्रुप अटैच है तो ये Cl क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन्स को खुद की तरफ खींचेगा बिकॉज ऑफ इट्स इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग नेचर. ये जो नाइट्रोजन की लोन पेयर रहेगी वो इजिली अवेलेबल नहीं रहेगी. सो विच वन इज द मोर बेसिक? दिस प्लेन इथाइल अमाइन इज द मोर और स्ट्रॉन्गर बेसिक देन दिस क्लोरो इथाइल अमाइन. अंडरस्टूड? सी वन मोर एग्जाम्पल. Here, this is 4-methyl aniline, this is plain aniline, and this is 4-nitro aniline. Three different compounds hai. 4-methyl aniline, plain aniline, and 4-nitro aniline. Ab isme sabse jyada basic kaun hoga? Plain aniline, theek hai, basic hai. But agar electrons with donating group present hai, toh basicity ko increase karta hai. This is electron donating. ये इलेक्ट्रॉन इसको सेंड करेगा, फिर यहाँ से नाइट्रोजन की तरफ जा सकते हैं, मतलब नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन फिर इजीली अवेलेबल रहेगी डोनेट करने के लिए. राइट. तो ये 4-nitro aniline मोर बेसिक देन एनिलीन. अब ये क्या करता है? नाइट्रो ग्रुप, नाइट्रो ग्रुप इज द इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप. ये जो लोन पेयर है नाइट्रोजन की खुद की तरफ खींचेगा, यहाँ पे रेजोनेंस में तो आ ही रहे, यहाँ से खुद की तरफ आएंगे और नाइट्रोजन के ऑक्सीजन पे चले जाते, मतलब ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ से यहाँ आ चुकी है, तो ये अवेलेबल रहेगी डोनेशन के लिए? नहीं रहेगी, वो बिजी रहेगी. किसके साथ? ये नाइट्रो ग्रुप के साथ, बेंजीन रिंग के साथ. तो जो डोनेट ही नहीं कर रहा वो बेसिक नहीं हो सकता, मतलब लेस बेसिक. तो दिस इज लेस बेसिक. सो व्हाट इज द ट्रेंड इन बिटवीन 4-methyl aniline एंड 4-nitro aniline? ट्रेंड इज दैट 4-methyl aniline इज मोर बेसिक देन प्लेन aniline, aniline इज मोर बेसिक देन 4-nitro aniline. So remember that if the electron donating group is present in case of aryl amine, then basicity increases. If electron withdrawing group is present, then basicity is decreases. Okay. So electron withdrawing donating substituent कौन से हो सकते हैं? One is methyl group, then OH group, that means hydroxy group, methoxy group, OCH3 group. ये अगर प्रेजेंट है अपने एनिलीन में तो वो बेसिसिटी को इंक्रीज करेंगे. मेक द सब्स्टिट्यूट एनिलीन
more basic than aniline itself. The pK of aniline ion is higher than the 4.6. If the electron withdrawing substituent like Cl, NO2 make the substituted aniline less basic than aniline itself, and the pK of aniline ion is lower than the 4.6. Okay, so these are the some pK values of all substituents. Less acidic, that means more basic, more acidic, less basic. From top to bottom, क्या हो रहा है? pK value कम होती जा रही है, और pK value जैसे जैसे कम होगी, that means acidity बढ़ेगी और basicity कम होगी. Understood? So this is all about the amines. So in this way, we have completed our last chapter amines. So students, prepare this topic by reading textbook very well and just try to solve exercise questions. अगर exercise questions solve करते हो या जितने भी आपके पास question bank होगी उसको solve करके देखते हो तो आपको amines को फिर से रीड करने की जरूरत ही नहीं रहेगी. सो क्लियर स्टूडेंट्स? सो नाउ दिस इज ऑल अबाउट द amines एंड दिस इज अवर लास्ट टॉपिक एंड लास्ट लेक्चर. ओके स्टूडेंट्स, चलो बाय एंड ऑल द बेस्ट.